यहाँ कितना शोर हो रहा है, लेकिन ये आवाज़ है किसकी? अरे ये तो किसी के स्नोर करने की आवाज़ है। लगता है कोई बहुत गहरी नींद में सो रहा है। लेकिन क्या आपको पता है कि हम ये नॉइज़ी नॉइज़ेस करते क्यों हैं? तो चलिए आज मैं आपको इस नॉइज़ी क्वेश्चन का आंसर दे देती हूँ। Why do we snore? हम खराटे क्यों मारते हैं? स्नोरिंग एयरवे में थोड़ी रुकावट के कारण होते हैं। जैसे ही हम सोते हैं, हमारी मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं और एयरवे छोटा हो जाता है। इससे तालू यानी कि पैलेट और थ्रोट के टिश्यूज में वाइब्रेशन हो सकती है, जिससे स्नोर यानी कि खराटों की आवाज़ पैदा हो सकती है। एयरवे जितना छोटा होता जाता है, एयर फ्लो में उतनी ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है, जिसके कारण टिश्यूज़ में वाइब्रेशन बढ़ सकता है। अच्छा, अब ये बताइए कि क्या आप कभी किसी के ज़ोर से स्नोर की आवाज़ से परेशान होकर पूरी रात जागे हैं? सिर्फ आप ही नहीं, पहले भी लोग इससे परेशान हो जाते थे। तो उन्होंने कुछ फनी मेथड सोचे, जैसे लेदर मास्क यूज़ करना, या अनियंस को स्मेल करना, या फिर कैनन बॉल्स को अपने क्लोथ्स में रखकर सोना। लेकिन ये सब उनके मेथड्स भी कोई काम नहीं आए। आते कैसे इतने वियर्ड जो थे? तो अब मैं आपको कुछ साइंटिफिक सॉल्यूशन बताती हूँ। नंबर 1, एक रूटीन सेट करें और रोज़ सेम टाइम पर सोने जाएं। नंबर 2, सोते समय बैक की जगह साइड पर सोएं। नंबर 3, सबसे इम्पॉर्टेंट, हेल्दी डाइट लें और एक्सरसाइज भी करें, जिससे आप अपना हेल्दी बॉडी वेट मेंटेन कर सके। तो अब आपको स्नोरिंग से नहीं होना पड़ेगा परेशान, क्योंकि अब आपको मिल गए हैं सारे समाधान। Like and subscribe.